अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं जिन्हें बार बार सर्दी खांसी होती रहती है, तो इस मेडिसिन का आपके घर में होना बहुत जरूरी है। आज मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताने वाली हूँ जो एक होम्योपैथिक मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, जो बच्चों के लिए सर्दी और खांसी के लिए बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करती है। इस मेडिसिन का नाम है B33 ड्रॉप्स। ये एक रेडी कॉम्बिनेशन है। इसके कुछ बूंद आपको थोड़े से पानी में डालकर बच्चों को पिलाना है। इसे दिन में 3 से 4 बार आप दे सकते हैं। इस दवाई को अगर तुरंत देते हैं तो आप पाएंगे कि 1-2 दिन में ही आपके बच्चे की सर्दी खांसी ठीक हो रही है और आपको बार बार एंटीबायोटिक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये एक सेफ और इफेक्टिव मेडिसिन है। इसे अपने घर में जरूर रखें और बच्चों को सर्दी खांसी से बचा कर रखें।